जय अम्बे मित्रों हमारे गुजरात में भाद्रपद की पूर्णिमा का बहुत बड़ा महत्व होता है जो अपने गांव मोहल्ले शहरी जो, जो भी है मानता के अनुसार अम्बे माँ का रथ निकाल के कई सालों से परंपरागत चलते हुए अंबाजी तक पैदल चलते हैं। अंबाजी गुजरात और भारत के प्रमुख तीर्थ स्थल में से एक है जो बनासकाटा जिले में अरवली पर्वतमाला स्थित है यह हिंदू धर्म की शक्तिपीठ के रूप में प्रसिद्ध है माँ अम्बा देवी दुर्गा का स्वरूप है यह कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है कि धार्मिक महत्व अंबाजी मंदिर इक्यावन शक्ति शक्तिपीठों में से एक माना जाता है पौराणिक कथा के अनुसार यह देवी सती का हृदय गिरा था जिसके कारण इसी इसी शक्तिपीठ का दर्जा प्राप्त है मंदिर में कोई मूर्ति नहीं है स्वयं भू यंत्र है जो ईसा यंत्र इसकी पूजा की जाती है अंबाजी मंदिर गुजरात राजस्थान के सीमा के पास आरासुर पहाड़ी पर स्थित है पालमपुर से 45 किलोमीटर माउंट आबू से 20 किलोमीटर की दूरी पे है अहमदाबाद से चलोगे तो एक किलोमीटर एयरपोर्ट की दूरी पे है जयंब मित्र मंडल रामनगर साबरमती पिछले पंद्रह साल से लगातार हमारा सेवा कैंप चल रहा है ये बड़े बड़े तपेले जो आप दिख रहे हैं आगे हमने माता जी की स्थापना कर दी हमारे कैंप में और आराधना वगैरह भी आपने देख ली होगी जो ये अम्बे माँ का वर्णन कर रहे थे तब आप देख रहे हो इसमें चार सौ लीटर दूध सुबह उबलेगा साथ में गर्मा गर्म जिलेबी होगी वो चार बजे से शुरू होगा सुबह में रात के बारह बजे लगभग तो नौ बजे तक पूरी सॉरी दूध और जिलेबी चलता रहेगा दूध जलेबी जैसे एक नौ बजे तक खत्म होगी तो पूरी सब्जी चालू हो जाएगी पूरी सब्जी के साथ छाछ होगी जलेबी तो बची हुई है तो साथ में चलती रहेगी दूध बचा है तो पूरी सब्जी के साथ दूध भी बचा रहेगा ये जलेबी निकालना शुरू कर दिया रात को अभी 12 बजे है जलेबी हमेशा देखो गोल गोल ही बनती है बहुत कोशिश किया चोरस बनाने की लेकिन सीधी होती नहीं है उसका नाम ही जलेबी है जो गोल गोल बनती हुई स्विमिंग पूल या तो तोहद जैसे बड़े बड़े तपीले में ये दूध उबाला हुआ है इसमें केसर का कलर दिख रहा होगा काजू बादाम, द्राक सॉरी काजू बादाम, केसर पिस्ता के वाला दूध और हमारी जिलेबी का प्रसाद का वितरण शुरू हो गया है ये वितरण भी होता रहेगा तब तक अपने मंदिर के बारे में सोच ले तो प्राकृतिक सुंदरता और शांत वातावरण के लिए अंबाजी मंदिर बहुत ही उचित स्थान है इसमें मंदिर में गर्भगृह सोने का और चांदी से सजा हुआ है यह यंत्र भक्तों के लिए विशेष केंद्र बना हुआ है गब्बर पर्वत जो बाद में पड़ता है मंदिर के पास गब्बर पहाड़ी पर एक पवित्र स्थान है यहाँ माँ अम्बा एक माँ अम्बा का ही मंदिर है इसकी विशेष पूजा और मेले का आयोजन होता है कामाक्षी मंदिर और मानसरोवर मंदिर के पास यह स्थान भक्तों के लिए एकदम आकर्षण का केंद्र है नवरात्रि उत्सव के दौरान यह भारी भीड़ उमड़ती है और गरबा डांडिया पारंपरिक नृत्य का भी आयोजन होता है इतिहास और कथाएं में माना जाता है कि मंदिर का इतिहास हजारों वर्ष पुराना है यह की पौराणिक कथाएं देवी सती और भगवान शिव से जुड़ी हुई है मंदिर का उल्लेख पुराणों में भी मिलता हुआ है कैसे पहुंचे तो हवाई मार्ग से निकटतम हवाई अड्डा एक किलोमीटर दूर अहमदाबाद स्थित है रेल मार्ग में पालमपुर और माउंट आबू नजदीकी है सड़क मार्ग पूरे गुजरात से जुड़ा हुआ है गुजरात तो और राजस्थान से कहीं से भी आ सकते हैं। पास में देखने लायक स्थल है तो माउंट आबू है राजस्थान का प्रसिद्ध हिल स्टेशन दोनों बीस किलोमीटर की दूरी पे पड़ता है जेसोर स्लोक बेयर सेंचुरी अभ्यारण्य है कुम्बारिया जैन मंदिर भी पास में पड़ता है सांस्कृतिक महत्व देखे तो अम्बाजी गुजरात के सांस्कृतिक और धार्मिक पहचान का एक हिस्सा है यह मेले उत्सव और परंपराएं स्थानीय संस्कृति दर्शाती है पैदल रथ पे हमारे कैंप के स्वयं सेवक माँ अम्बे की आरती करते हुए नवरात्रि के दौरान दोरा, दौरान गरबा का आयोजन विश्व प्रसिद्ध है यात्रा के लिए कुछ सुझाव है नवरात्रि के समय में भारी भीड़ रहती है इसलिए एडवांस बुकिंग करके आए मंदिर के दर्शन के लिए समय सुबह प्रातः सात से नौ बजे तक है उचित वस्त्र पहन के आवेदी बनियान वगैरह में नहीं चलता धारा धोरण के हिसाब से अपने भारतीय सांस्कृतिक देश में आना है अंबाजी मंदिर इक्यावन शक्तिपीठ में से एक माना जाता है पौराणिक के अनुसार देवी का का गिरा था जिसके कारण शक्तिपीठ का दर्जा प्राप्त है मंदिर में कोई मूर्ति नहीं है यंत्र का होता है यह मंदिर शक्ति उपासक विशेष रूप से के के भक्तों लिए साबरमती साबरमती ना हमें कितना मेंबर छे तुम्हें कैंप में अबाउट हमारा हमारा स्टाफ में 25 मेंबर ने रसोड़ा वाला स्टाफ में 40 मेंबर 40 मेंबर ने सो सो सेवाओं में करे तो सवारे वेला जले भी आती है कितना बजे स्टार्ट करे सो 4 बजे 4 बजे से स्टार्ट था है। तो 9 बजे पछि पूरी सा 9 बजे सुधी दूध ने देले दी એટલે કોસ્ટલ પેલા કરે કે અમુક ટાઈમ પૂરતો જ આપો

તારામાર સારી પેના આપે જેને સારી રીતે સમજાવે એ મેરા તો glandular guru ના કરે કઈ જે એ અમારો ઈશાન થોડી સાતી પ્રેરણા ભી લેત રે છો ચલો બંદીઓ એની ભી હોલ વાત હા પછી સાટ કેટલા કેટલા સુધી રહે પોલીસ આ કેટલા વાગ્યા સુધી રહે ચાલે અનલિમિટેડ છે એનો કોઈ ટાઈમ છાસ ભી કઈ સાંભળો તો જો

આ કોઈ બહાર લોકો દેરી માંગવાનો ઉગ્રવાનો સહેવો નહી બહુ સરસ કરે કર સરસ છે વ્યવસ્થા અમારી અને ઓણે લગભગ 3-4 વર્ષથી તો તમને કવર કરો છો દિવસો દિવસ સુપરમેન્ટ આવે છે મંદિર બહુ સરસ બનાય છે એના આશીર્વાદ છે મમોન દેનો કે આપના ના ના એ પરવાનગી અને નાના આશીર્વાદ છે બહુત બહુત ધન્યવાદ દીપુભાઈ થેન્ક યુ વેરી મચ એ ہمارے રાજકોટ કે યાત્રી સંગ હે एकदम शिस्त पालन समय बद्धता और ड्रेस कोड लेडीज है तो चनिया चोली पहने हुई है एक साल अलग अलग ड्रेस कोड रहता है जेंट्स से तो उनका भी ड्रेस कोड अलग अलग रहता है हमारा गुजराती स्टाइल में और हम हमारे गुजराती गरबा और रास भी सुनते रहिए कम्मा तुमने ता दिन बोलो अम्बे मात की जय भाई भक्तों अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज मां अम्बे याद करते हुए प्लीज सब्सक्राइब लाइक शेयर और कमेंट अवश्य कीजिएगा थैंक यू जय अम्बे अम्बे रात दीमावली اے خدا دے اے بندے باج کماں دیکھے بندے اے اے ماری قسمت کدی نالے عمر کما کرے ساتھ جمع اے ہمارا رلو جانو پایے راج کی کمو اے جناب پیر تن مولا قبول رتن جا مي تمنا ماڈی تقوار بدلنے پيڏي آوڏي ماجي تقوار بدلتا نے پيڏي آوڏي هي مارا دسنو پر دسنو آوي دا تو هن دسن پر دسنو बोलो अंबे की जय